हे दोस्तों नमस्कार। हमारे अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अर्थशास्त्र का दोस्तों जो नोबेल दिया गया है 2019 का, उससे जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में। आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, जिससे इस प्रकार के और भी वीडियो आपको मिलते रहें। तो आइए दोस्तों देखते हैं। फ्रेंड्स पहला क्वेश्चन है यह है कि अर्थशास्त्र 2019 का जो नोबेल दिया गया है उसके बारे में कौन से कथन सही है। पहला, ये 3 लोगों को दिया है दोस्तों, ये बिल्कुल सही है। ये 3 लोग कौन कौन है दोस्तों? अभिजीत बनर्जी जी जो कि बंगाल से हैं, एस्ते हैं, उनकी पत्नी फ्रांस मूल की, और दोस्तों माइकल क्रेमर। ठीक है, ये 3 लोगों को दिया गया है। तीसरा कथन है दोस्तों अभिजीत बनर्जी जी है, ये केरल में जन्मे हैं। तो दोस्तों इसमें से 2 ये सही हैं। ठीक है, तीसरा है दोस्तों अर्थशास्त्र नोबेल किस विषय पर मिला है। तो दोस्तों ये है गरीबी हटाने की इन्होंने नीतियाँ बताई हैं बनर्जी जी ने, अभिजीत बनर्जी जी ने। दोस्तों ये बुक भी इन्हीं की है, पुअर इकोनॉमिक्स, आपको याद होना चाहिए। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन भी आ जाते हैं। और दोस्तों गोल्डन साक्स बिजनेस बुक ऑफ ईयर अवार्ड भी इस बुक को मिला है। तो फ्रेंड्स ये सही है तीनों कथन। दोस्तों लास्ट लास्ट क्वेश्चन है कौन सा कथन इनमें से सही है। पहला है दोस्तों 1998 में इकोनॉमिक्स में नोबेल अमर्त्य सेन को भी दिया गया है, ये भी भारतीय हैं, ये बिल्कुल सही है दोस्तों। दूसरा है दोस्तों मोरक्को ने अभिजीत जी की सिद्धांतों को अपनाया है। मैं आपको बता दूं मोरक्को ने अभिजीत जी की थ्योरी को अपनाकर उन्होंने गरीबी काफ़ी दूर की है। तो दोस्तों ये दोनों ही कथन सही हैं, और ये तीनों जो वैज्ञानिक हैं मैं आपको बता दूं अमेरिका के हैं। ये अभिजीत जी भारतीय मूल के हैं, लेकिन दोस्तों अमेरिका के हैं। ठीक।